नमस्कार। मैं आपसे आज जो मौसमी तकलीफ़ें हैं, मौसमों की वजह से होने वाले जो रोग हैं और बहुत ही जो सामान्य तौर पर सभी लोगों को कम और ज़्यादा मात्रा में परेशान कर रहे हैं, जिसमें सर्दी, खांसी और बुखार, ये सब सबसे पहले हो रहा है। इसके अलावा पेट के संबंधित तकलीफ़ें भी लोगों में हो रही हैं। जोड़ों के दर्द की एक आम शिकायत मिलेगी और शरीर के दर्द भी उसमें जुड़े होंगे, भूख का कम होना, और कुछ लोगों में सूजन की शिकायत भी इस समय में प्राप्त होगी, क्योंकि समस्त जगत में पानी की वृद्धि हुई है। तो मनुष्यों के शरीर में, मनुष्यों के देह में भी जल की वृद्धि होगी। तो अब स्थिति यह है कि हमें इसको समझना पड़ेगा पहले, क्योंकि अगर हम इसको समझते नहीं हैं, अगर हम बात को ठीक से समझते नहीं हैं, तो फिर हम इसका कोई उपाय कर नहीं सकते। तो मूल कारण ये हुआ कि जल की वृद्धि हो गई, लेकिन जल के साथ साथ वातावरण में कुल टोटल में परिवर्तन आ गया हुआ है। अब ये बरसात ऋतु में आप देखेंगे गीला ठंडा, गीला गर्म, ये दोनों प्रकार का, और कभी कभी पानी बिल्कुल उड़ जाता है तब भी उमस रहती है और गर्मी होती। तो गर्मी और उमस, और कभी कभी अचानक से पानी गिरा तो फिर अचानक से ठंडी, उमस और एक प्रकार का गीलापन, ये सब मिल करके आपके ऊपर एक शरीर की आपके परीक्षण लेते हैं कि भैया कैसा इसकी तैयारी है। मतलब प्रकृति कुछ कर नहीं रही है, आपकी परीक्षा वो नहीं लेती, लेकिन वो हो रही है, और आपका शरीर यदि तैयारी में नहीं है तो वो उसके साथ में नहीं चल पाएगा और तब फिर वो बीमार होगा। अब सबसे पहला असर इस ऋतु का, इस मौसम का प्रभाव क्या पड़ेगा आपके शरीर में, तो वो मैं आपको जो विधि है, आयुर्वेद की जो ज्ञान है उसका, वेदों का, वो ज्ञान मैं आपको थोड़ा सा देना चाहता हूँ। और उसमें सबसे पहला प्रभाव पड़ता है अग्नि के ऊपर। अग्नि पांच प्रकार की यूँ तो कही गई, और बहुत सी और भी एक प्रकार की अग्नियाँ हैं, 13 तरह की अग्नियाँ भी हैं, धातु अग्नियाँ भी हैं। तो इस तरह से अग्नियों का तो बहुत लंबा चैप्टर होगा, पर मैं आपको सिर्फ अभी जठराग्नि, जो उदर में जो अग्नि है, जो पाचन शक्ति है, हमारी डाइजेस्टिव पावर है, वो उसकी मैं बात कर रहा हूँ। मॉडर्न मेडिसिन भी कहती है HCl वहाँ स्टमक में होता, पहला डाइजेशन जो होता है वो मुंह से शुरू हो जाता है, लेकिन स्टमक में जाकर के खास तौर पे एसिड का पार्ट शुरू होता है। अब देखिए, एसिड मतलब अग्नि, तो अग्नि का मंद हो जाना, अग्नि का विषम हो जाना। अब विषमता के क्या अर्थ है कि बहुत तेज हो गई तो विषम, बहुत कम हो गई तो विषम, और यदि सम पे है मतलब जितनी होनी चाहिए, जिस तरह का आपका रहन सहन, जीवन, भोजन, पथ्य, जो भी आपके जीवनचर्या है, आपकी आवश्यकताएं हैं, आपकी प्रकृति है, ऋतु की प्रकृति है, उसके अनुरूप अगर आपका अग्नि बनी हुई तो ये सम अग्नि हुई। और सम अग्नि है तो रोग बिल्कुल नहीं है। अब अग्नि विकृत हुई, ज़्यादा तेज हुई या कम हुई, लेकिन बरसात की ऋतु में अग्नि मंद पड़ती है, और मंद पड़ी हुई अग्नि भोजन का ठीक तरह से पाक नहीं करती। तो ऐसा जो पाक है उसको कहेंगे कि ये ठीक तरह से पाक नहीं हुआ। जैसे कि जलती हुई लकड़ी में धुआं निकल रहा है और आप उस पर भोजन तैयार कर रहे हो, आप दाल बना रहे हो, चावल बना रहे हो, आप रोटी बना रहे हो, अब सब में धुआं का असर हो जाएगा। दूध रखोगे, वहाँ दूध में असर हो जाएगा। पानी गर्म करोगे, उसमें धुएँ का स्वाद आएगा, उसमें आपको रंग भी दिखाई दे सकता है और स्वाद भी मिलेगा, गंध भी आएगी। तो ये ऐसा जो खाना है अगर आप खाओगे तो वो ठीक से पचेगा नहीं। लेकिन वही बात हमारे शरीर में है कि जो रस आपका, जो भोजन का जो रस बन रहा है शरीर में, शरीर जब अपने उपयोगिता के लिए उसको रक्त में मिश्रित होकर के रस जाता है और फिर देह में लिवर के पास जा कर के वो फिर उसको डिस्ट्रीब्यूट करता है सब जगह, जहाँ जिस चीज़ की आवश्यकता होती है। वो बहुत इंटेलिजेंट ऑर्गन है, तो वो उसको डिस्ट्रीब्यूट करता है। पर अगर हमने उसको मुश्किल में डाला तो वो हमको मुश्किल में डाल देता है। तो इसलिए क्या है कि हम अग्नि का, और अग्नि ही है जो भी लिवर के लिए प्रॉब्लम पैदा करती है। तो इसलिए अग्नि अगर आप ठीक तरह रखोगे तो आपका रोग पैदा होगा नहीं। अब चीज़ ये आई कि अग्निमंद के कारण हो रही, ऋतु तो हो ही गई, लेकिन अगर आप बहुत भारी खाना खाते हो, आप बहुत तेज गलत, आपका जो रेगुलर टाइम है आप उसको बिगाड़ देते हो, आप
खाने का समय पे खाना नहीं खाते, पानी के समय में पानी नहीं पीते, जब आपको लैट्रिन लगे तो आप नहीं जाते हो, आप पेशाब लगे आप नहीं जाते हो, आप वेगों को रोकते हो, आप ये सब बहुत सारे ऐसी चीज़ें, आप बहुत ज़्यादा गतिशील हो या बिल्कुल ही गतिशील नहीं हो तो आपकी अग्नि विकृत हो जाएगी। तो अब ये देखिए कि अग्नि तो विकृत हो गई, अब मान लिया हमने कि ऋतु से भी विकृत हो गई, अब करना क्या है? तो करना यह है कि अग्नि को सुकृत करना, अग्नि को सम पे लाना है। तेज हुई अग्नि या मंद हुई अग्नि विकृति है। अब यही समस्त रोगों को पैदा करेगी। अब आप कहोगे बैक्टीरिया वायरस के ऊपर आप जाने लगोगे, फंगस के ऊपर जाने लगोगे, आयुर्वेद इसके विषय में कुछ खास विश्वास नहीं करता। वो ये कहता है कि अगर आपकी अग्नि ठीक है और आपके शरीर में बहुत सारे गंदगी का, दोषों का जमावड़ा नहीं हुआ है, तो फिर आप रोगी नहीं हो सकते। अब इसके लिए हम क्या करेंगे? इसके लिए हम सबसे पहली बात करेंगे, अग्नि को के बल को ठीक करेंगे। कैसे करेंगे? गर्म पानी पिएंगे। अब गर्म पानी बहुत बड़ा उपाय है, बहुत बड़ा उपाय है सभी रोगों का, कोई इससे कोई एक्सक्लूजन नहीं है। पर बहुत तेज गर्म ना पिएं और बहुत कुनकुना गर्म पिएं और बार बार पिएं, थोड़ा थोड़ा बार बार पिएं। जब भी नाश्ता करें, खाना खाएं, उसके बाद आप ठंडा मत पीजिए, कुनकुना गर्म पानी पीजिए, थोड़ा सा हल्का सा गर्म लगता हुआ पानी पीजिए। और फिर उसके बाद आप जब ये देखेंगे कि अब आपका डाइजेशन सुधरना शुरू हो जाएगा। दूसरी बात कि भोजन हल्का करें, सुपाच्य करें, जल्दी पचने वाला करें। बहुत तेल, बहुत घी, बहुत मसाले, बहुत ज़्यादा भारी भोजन, पकवान अल्प मात्रा में का कहीं कभी सेवन कर सकते हैं। कि आप भजिया पकौड़ा खाना चाहते हैं, बरसात हो रही तो थोड़ा सा मात्रा में खाएं। बहुत सारा खाएंगे वही फिर अग्नि के मंद होने की प्रक्रिया होगी तैलीय पदार्थ के कारण। तो अब देखिए कि इसको फिर कैसे, जो खाया आपने उसको पचाने का तरीका क्या है? तो पचाने के लिए आपको जीरा, भुना हुआ जीरा, सिंधा नमक और अदरक, ये तीन आपके पास बड़े भरी आपके घर पे मौजूद स्थिति है, ये आपके पास में हर किचन में ये होता है। अब आप अपना रिक्वेस्ट करिए कि भैया लाओ हमको ये दो, या आप खुद जा कर के ले आओ, यदि कोई आपकी ना सुनता हो तो अब देखिए कि अदरक आप छील लीजिए, साफ कर लीजिए, मिट्टी धो लीजिए, और दूसरा जीरा को भून लीजिए, और अब आ गया क्या? सेंधा नमक। तो अब इन तीनों चीज़ों को आप अदरक को चबा लीजिए, जीरा सेंधा नमक को आप ले लीजिए, और इनको सबको लेकर मुंह में स्वाद लेते हुए अंदर गटक करके, और फिर थोड़ा सा गुनगुना गर्म पानी आप ऊपर से पी करके पेट में फ्लश कर देंगे सारे सिस्टम। अब इस तरह से क्या हुआ, ये इसकी मात्रा जो है वो आपके ऊपर निर्भर करता हूँ मैं, कि आप समझ लो तो मात्रा आप खुद निर्धारित करोगे। अगर आपने बहुत सारा खाना खाया तो थोड़ी ज़्यादा लेनी पड़ेंगे, अगर आपने कम खाना खाया तो कम लेना पड़ेगा। अब सेंधा नमक से कई लोग कहेंगे साहब आप बता रहे हो इससे हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। बिल्कुल नहीं बढ़ेगा। जैसे ही आपकी वायु का अनुलोम, इन तीनों चीज़ों से क्या होगा? वायु अनुलोमित हो जाएगी, जो वायु नीचे की तरफ जाने लगेगी बजाय के ऊपर की तरफ आने के। तो अब नीचे तरफ गई तो वो हो गई सही दिशा में जाना, हो गया नागपुर जाना तो नागपुर की तरफ ही मुंह हो गया। अब नहीं तो फिर उल्टा काम चलेगा तो नहीं पहुंचेंगे। तो उसी तरह से आप देखेंगे वायु अनुलोमन हो गया, अब ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ सकता। तो अब वायु अनुलोमन कर लेने से बहुत सारी बीमारियां चली जाती हैं। तो अब देखिए कि अब देखेंगे डाइजेशन आपका अच्छा हुआ, आपकी वायु अनुलोमित तो हो गई। अब दूसरा नंबर आया कि हम औषधि, अगर हमको बुखार हो ही गया है एक्टिवली तो हम क्या करेंगे? अब हमने यहाँ पे क्या किया कि अगर हमें खांसी सर्दी है तो हम अदरक का रस और शहद, अदरक का रस और शहद इनको आप मिला करके सेवन करिए। अभी मैं खाली आपके पास उपलब्ध साधारण चीज़ों की पहले बात कर रहा हूँ, औषधियों का भी कुछ नाम मैं आपको दूंगा, लेकिन वो औषधि की जरा सेकंड चैप्टर हो जाता है। तो अभी अदरक रस और शहद आपके घर पे आप लेना शुरू कर दें, बार बार लें उसको। थोड़ा सा आधा चम्मच, 1 चम्मच शहद, आधा चम्मच से 1 चम्मच तक के शहद और अदरक का रस अच्छा पानी में डाल करके बनाना पड़ता है तो थोड़ा ज़्यादा हो जाता। करीब करीब अगर वो पतला सा बना है तो आधा कप भी ले सकते हैं, पाव कप भी ले सकते हैं, 3, 4, 6 चम्मच भी ले सकते हैं, और थोड़ा सा शहद डाल मिला करके बार बार उसको चूसिए और
मुंह में रख करके गले में लगने दीजिए, नाक में लगे, सब जगह उसका खुशबू फैलने दीजिए और गले में भी जा करके वो उसको स्थापना होने दीजिए। और 20 मिनट फिर आप पानी मत पीजिए, 20 से 30 मिनट। उसका प्रभाव क्या होगा, उस रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के ऊपरी हिस्से को भी वो फ्री करेगा आपके बलगम से, कफ से और गंदगी से। और एक अगर आप संगीत वगैरह करते हैं तो आपको आवाज़ भी बहुत बढ़िया हो जाएगी। अब देखिए ये बार बार आप इसको कर सकते हैं, 3-4 बार कर सकते हैं दिन भर में। अब इसके साथ में आप वो बिल्कुल साधारण औषधि के रूप में अब ये दो उपाय, गर्म पानी पिया, सब अदरक रस और शहद लिया। अब तीसरा उपाय आ गया महासुदर्शन चूर्ण, अच्छा भर के 1 चम्मच खाना खाने के बाद दिन में 2-3 बार। अब इसके साथ में अगर आपका अभी जो बुखार हैं ज़्यादातर वो पैरासिटामॉल अकेले से भी बहुत सारे निकल जा रहा है। मैं आपको एक रहते हुए मैं अच्छे डॉक्टरों से भी मिलता हूँ, उनसे बात भी करता हूँ और वो मेरे मित्र हैं। तो बहुत सारे जो अभी अब कोशिशें हो रही, हर जगह प्रयोग चल रहे हैं। एक बार तो कोरोना का फर्स्ट फेज पिछले साल जब हुआ था तो बहुत आसानी से लोगों ने मरीजों को ठीक किया, लेकिन दवाइयाँ ज़्यादा देने की जो आदत हुई, सेकंड फेज में बहुत भयंकर दवाइयाँ दी गई और उन दवाइयों ने भी लोगों को नुकसान किया। अब कहीं ना कहीं जो समझदार डॉक्टर्स हैं उनमें समझदारी आ रही, वो कह रहे हैं कि नहीं यार, वी डिड द ओवर मेडिकेशन। तो अभी हम उतने ही बेवजितना की शत्रु है। आप चींटी मारने के लिए आप गोला नहीं दाग दोगे, वहाँ ग्रेनेड फेंकोगे, चींटी को मारना ग्रेनेड फेंक रहे हैं। दिस इज वेस्टेज ऑफ एवरीथिंग। तो ये चीज़ हुई कि आप कम औषधियों का सेवन करो, आयुर्वेदिक भी कम करो, लेकिन छोटा छोटा आयुर्वेदिक में बहुत हर्बल चीज़ें होती हैं, बहुत ज़्यादा खाने जो आप रोज़ के खाने में खाते हो उसी तरह का बहुत सारी चीज़ होती है। जैसे महासुदर्शन चूर्ण ये सब फूल पत्तियों से ही बना है, तो आप महासुदर्शन चूर्ण का आप सेवन कर सकते हैं बिना किसी बाधा। और 2 क्या पैरासिटामॉल आप ले सकते हो। पैरासिटामॉल तो हर कहीं उपलब्ध है, आपके घर में पड़ी रहती, तो आप एक आध पैरासिटामॉल, या जब बहुत तेज हो तो आप डबल स्ट्रेंथ की ले सकते हो। लेकिन इसके साथ साथ ध्यान रखें कि अगर 1 से 2 दिनों में आपका या एक ही दिन में बहुत तेज सिम्टम्स एकदम से जोर से आ जाएं तो फिर आप किसी चिकित्सक से जा करके बाकायदा चिकित्सा कराएं। और मैं जो उपाय बता रहा हूँ ये आपके घरेलू उपायों में शामिल है। ये कोई बहुत स्पेशलिस्ट चिकित्सा नहीं है, लेकिन हाँ ज्ञान स्पेशलिस्ट है। ज्ञान तो अपने आप में वो है जो प्रकृति का है, ज्ञान तो पूर्ण है। अब देखिए इसको समझ लेंगे तो फिर ज़रूरत नहीं पड़ेगी बहुत सारे आयोजन की और बहुत सारी दवाइयों की और सबकी। ठीक है, तो महासुदर्शन हो गया, अदरक रस और शहद हो गई, और साथ में आपका भोजन के साथ में मैंने आपको बताया खिचड़ी अगर आप खाते तो कैसा भी बुखार हो वो निकल जाता है। अगर 3 दिन का बुखार है, मान लीजिए 3 दिन में ज़्यादातर लोग ठीक हो रहे हैं आजकल, कमजोरियाँ निकलते निकलते भूख उठते उठते 7 दिन लग जा सकते हैं किसी किसी को। और जो ज़्यादा बुखार चिपकेगा किसी चीज़ से तो फिर वो उसको थोड़ा और प्रॉब्लम मेंटली अगर आप हो गए कि नहीं यार हम तो पता नहीं हमको क्या हो गया, पता नहीं, ऐसा करके वरी करने लग गए तो फिर तो थोड़ा सा लंबा पीरियड लग जाता है। साइकोलॉजिकली आप वीक हो जाते हैं, आपकी इम्यूनिटी लो डाउन चली जाती है और आप कोऑपरेट नहीं करते किसको, जो भी उपाय आपको बताया जा रहे हैं उनको, या कोई डॉक्टर से आप इलाज कर रहे हैं उसके साथ भी आपका कोऑपरेशन नहीं रहता है। यदि आप बहुत घबराए हुए हैं, तो यदि आप बहुत टेंशन में, अगर आपको लगता है आपको बहुत बड़ी बीमारी और डॉक्टर साधारण दवाई, डॉक्टर्स पहले साधारण दवाइयाँ देंगे, जो अच्छे डॉक्टर्स हैं वो कोशिश करते हैं एक इनिशियली आपको बहुत सारा लोड नहीं करें। तो अभी जहाँ भी अच्छे जो लोग हैं वो कोशिश करेंगे कम दवाई से कैसे ठीक करा जाए। दिस इज अंडरगोइंग प्रोसेस। अभी कई समझदार लोगों में ये खबर फैली है कि बहुत सारी दवाई करने से ज़्यादा नुकसान हुआ, बजाय कि गांव में जो लोग थे और जो लोग नागपुर, जबलपुर, भोपाल कहीं नहीं जा सके, वो ज़्यादा संख्या में जिंदा बचे कोरोना के सेकेंड फेज में भी। ये आप कोई छुपी हुई बात नहीं, आप ढूंढ करके देख लो, पता लगा करके देख लो। जो बहुत बड़े बड़े अस्पतालों में गए वो ज़्यादा मरे। अब इस बात को तो आप प्रमाण कर सकते हो, आप समाज में घूम करके, कोई डाटा अवेलेबल नहीं, कोई डाटा दिखाएगा भी नहीं आपको कभी, ये डाटा आने वाला नहीं कभी भी। आप देखना कि ये कोई डाटा ला दे कि जो लोग कम इलाज करवाए या छोटे छोटे डॉक्टरों के पास इलाज कराए या बिल्कुल ही इलाज नहीं कराए और वो कालांतर में ठीक हो गए, उन लोगों के मुकाबले में जो तीसरे चौथे दिन 7वें दिन पहुँचे और जाकर बहुत भयंकर तरीके से सारा उनका
उनका वो भी डरे हुए थे, डॉक्टर्स भी डरे हुए थे, सभी लोग डरे हुए थे। और हो भी रहा था उस टाइम पे इतना ज़्यादा हलचल की कोई कह नहीं सकता कि कब क्या वो जो भी हो रहा था वो एक वातावरण का प्रभाव था। कोई किसी को दोष देना मेरा उद्देश्य नहीं है, लेकिन ये समझने की ज़रूरत ज़रूर है कि हम कितना हम करें और कब नहीं करना ज़्यादा अच्छा है। पुलिस वाले के पास, आर्मी वाले के पास बंदूक होती वो हर वक्त नहीं चला देता। कई बार बेचारे अपनी अच्छाई के कारण, भले होने के कारण पिट भी जाते हैं, तो वो उनके पास रिवाल्वर होती है, वो नहीं चलाते। लेकिन मैं इसके पक्ष में नहीं, लेकिन फिर भी आप ये तो मानना पड़ेगा कि वो कई बार हमसे बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं कि रखी हुई है लेकिन नहीं मारते। तो कहीं ना कहीं अगर वो ऐसा करने लगते तो पता नहीं कितने लोग मर जाते। तो ये चीज़ को देखना पड़ेगा हमको कि हम कितना इलाज करें। तो मैंने बिल्कुल शॉर्ट में आपको छोटा सा बताया। मैं ऐसी अभी बात रोग के विषय में, जो शरीर के जोड़ों के दर्द आ रहे हैं, उसमें आगे चल के आपको बताऊंगा। आप कनेक्ट कर लो, आप मुझे सब्सक्राइब कर लो, आप मेरे चैनल को रेगुलर अगर आप विजिट करो, मैं सब चीज़ें आपको बताते चलूँगा। और आपके इंडिविजुअल प्रॉब्लम्स में अगर आप मुझे व्हाट्सएप में डालोगे तो मैं उसको भी आपको हल प्रोवाइड करूँगा। और ये सब चीज़ों के लिए मैं आपसे कहता हूँ कि आप मुझे लाइक करो, मुझे शेयर करो और मुझे सब्सक्राइब करो। इससे मेरे पास क्या होगा, मुझे अगर ऐड मिलने लगे तो मुझे थोड़ा पैसा आएगा, मुझे ज़्यादा अच्छी फैसिलिटी वाले सब वीडियोस बनाने का इंटरेस्ट पैदा होगा। तो अपने पास से आप कितना लगाओगे यार। तो इसलिए नमस्कार, आपसे बहुत प्रार्थना है, निवेदन है कि आप इसको पसंद करें, इसको सब्सक्राइब करें और इसको लोगों में फैलाएं। और ये सब मैं इसलिए कर रहा हूँ कि अब बहुत सारा समय बचा नहीं कि जिसमें कुछ किया जा सके, अब यही सब किया जा सकता है। सब लोगों को यहाँ से बैठ कर के मदद दी जा सकती और ये बिल्कुल संभव। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, आनंदित हुए। मैं मेडिटेशन की बात भी करूँगा और संगीत की बात भी करूँगा, ये आयुर्वेद की बात भी करूँगा, और कुछ जनरल में भी अपन जाएंगे कि कहाँ ये धन और उसके संसार को भी, जितना मैंने अभी थोड़े थोड़े दिन से मैं शेयर मार्केट कर रहा हूँ, तो मैं उसके कारण कुछ धन के विज्ञान को थोड़ा थोड़ा समझाऊँ, तो वो उस पर भी मैं आपको शेयरिंग करूँगा। और युवा लोगों के लिए भी मेरे पास कुछ जो भी अनुभव ज़िंदगी के हैं और मैंने समझा। ये मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं कोई बहुत बड़ा धनी आदमी नहीं हूँ, लेकिन ये है कि मैं गरीब भी नहीं हूँ। पर एक बात यह है कि मैंने समझा ज़्यादा है, भले ही मैंने संग्रह नहीं किया। तो इसको ठीक अब देखिए, संग्रह कई तरह का होता है, धन का भी संग्रह होता है, ज्ञान का भी संग्रह होता है। पर जो संग्रहित है वो ज्ञान नहीं है, और जो संग्रहित है वो धन भी नहीं है। अब देखेंगे, अपन इस पर आगे बात करेंगे। बहुत धन्यवाद, बहुत नमस्कार।